भाई बिल्ड क्वालिटी तो बेस्ट है इसकी। चलो भाई गाड़ी में बैठ गया हूँ। और स्टीयरिंग देखो भाई कितना फ्यूचरिस्टिक स्टीयरिंग है। यहाँ पे इसकी स्क्रीन टाइप की है कुछ, आगे भी स्क्रीन है, यहाँ भी स्क्रीन है। और इंटीरियर देखो प्यारा सा, और सनरूफ भी है भाई, बड़ी सनरूफ है इसमें देखो। पीछे सीट है मस्त, और एकदम नई गाड़ी है गाइस ये। इको सिटी और स्पोर्ट्स मोड है। तो गाड़ी स्टार्ट कर दिया मैंने। इसका स्टीयरिंग देखो कितना सॉफ्ट स्टीयरिंग है, एक उंगली से घूम रहा है। तो चलो एक बार चला के देखते हैं। भाई आजकल इंडियन गाड़ी भी इतनी मस्त हो गई है ना, पूरी लग्जरी वाली फील, चलाने में भी, फीचर्स भी, बाहर से लुक भी, सब कुछ। तो इसलिए मेरे को लगा भाई टाटा की कर्व ट्राई करते हैं एक बार। अच्छा, सीट बेल्ट डालने के लिए बोल रहे हैं। कैसे बोल रहा है देखो, आवाज देखो, जैसे घंटी बजती है ना वैसे।